हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दी चैनल। अभी आप देख सकते हैं 6:57 हो गया है। अभी भी कितना वेदर ऐसा है एंड आसमान का हालत कुछ ऐसा है। ये तो इसका बीच बीच में दादा को याद आ रही है तो इसलिए ये रो रही है। इसको बिल्कुल भी आज अच्छा नहीं लग रहा है। तो कब आएगी करके बोली हूँ उसको कि संडे आएंगे फिर से। एंड देखिए आसमान कितना अच्छा लग रहा है। इसको बोली थी हाँ की चाय है दादा के फोन करो चल। तो आज हम लोग का एक भगवान का एक रस्म है। तो सुबह कुछ कर नहीं पाई थी, तबीयत इतना खराब लग रहा था, दिन भर सोई थी। तो अभी भगवान को थोड़ा से पूजा दूंगी। स्वीट्स लाई हूँ, भगवान को थोड़ा पूजा अगरबत्ती करूंगी एंड इसके बाद इसके साथ ही थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना है। देख सकते हैं इसका रो रो के पूरा बुरा हाल है। तो चलिए मैं पूजा कर लेती हूँ। तो देखिए कितना हवा चल रहा है, यहाँ पे सब उड़ के पूरा आ जा रहा है। बाहर का वेदर जस्ट ऑसम है। तबीयत मेरा ठीक नहीं है, अदरवाइज मैं ही नीचे जाती हूँ। एंड मतलब यहाँ से आपको दिखने को मिलेगा कितना हवा चल रहा है। देखिए चलिए बाहर देखते हैं। देखिए जस्ट ऑसम, मतलब मुझे इतना अच्छा लगता है ये वाला जगह, मतलब क्या बोलूँ। देखिए तो देखिए मैं रिद्धि को भेजी हूँ नीचे खेलने के लिए मम्मी के साथ। आपको पता चल रहा है कि नहीं, उतना अच्छा से शायद मैं कैप्चर नहीं कर पा रही हूँ। ये देखिए बच्चे सब खेल रहे हैं, रिद्धि कुछ कर रही है। तो बाहर का वेदर जस्ट ऑसम है, जस्ट ऑसम। देखिए आपको तो मैं टाइम दिखाई हूँ, अभी ऑलमोस्ट 7:20 अराउंड हो चुका है। देखिए आपको पता चल रहा है कि नहीं पता नहीं, बॉम्बे का फर्स्ट बारिश इस साल का स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं साउंड आ रहा है भी नहीं, वो भी मैं आपको नहीं बता सकती हूँ। बट ऑलमोस्ट 1 आवर हो गया है बारिश हो रहा है। तो शशांक आ गया है एंड रेन रेन गो अवे। तो अभी शशांक के लिए जो अम्ब्रेला ढूंढना है, क्योंकि कल सुबह ही अम्ब्रेला चाहिए। बारिश तो बहुत हो रहा है एंड यहाँ का बारिश है कि जब तब हो सकता है। नीचे का लाइट आप देखिए वहाँ पे हो रहा है बहुत ज़ोर से। तो बस बहुत अच्छा लग रहा है। मॉर्निंग में होता तो मैं आपको पहाड़ दिखा सकती थी कि कैसा लग रहा है। होपफुली कल मॉर्निंग में अगर हुआ तो मैं दिखाऊंगी आपको। शायद मैं आपको कैप्चर कर पा रही हूँ बारिश का। आप नीचे में देखिए, फोकस कीजिए। तो रिद्धि भी बहुत खुश है, मैं भी बहुत खुश हूँ, क्योंकि हम लोग को बारिश बहुत पसंद है एंड ओवरऑल यहाँ का व्यू बहुत सुंदर है। तो इसीलिए बट उतना अच्छा से कैप्चर नहीं कर पा रही हूँ। 1 आवर हो गया है ऑलमोस्ट। तो अभी भी बारिश हो रहा है, तो मैं अम्ब्रेला सबको वॉश कर दी हूँ। अभी भी बारिश चल रहा है, कंटिन्यूअस बारिश हो रहा है। देखते हैं कल मॉर्निंग में होगा तो। ये देखिए सब बच्चे लोग बालकनी से, हाँ बच्चे लोग को आप देखिए, बालकनी से सब बच्चे खड़े हैं, सब बारिश को एंजॉय कर रहे हैं। देखिए सब कूद रहे हैं। ये अभी अम्ब्रेला को निकाली हूँ। यहाँ का थोड़ा सा साइज बड़ा होता है अम्ब्रेला का, और भी बड़ा अम्ब्रेला होता है। तो मैं 2 अम्ब्रेला निकाल के रखी हूँ, एक मेरा एक शशांक का। तो कहीं भी बाहर जाना होता है तो 2 अम्ब्रेला करके रखी हूँ। तो एक अभी वॉश की हूँ सबको, अदरवाइज पूरा डस्ट होता। तो हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज है नेक्स्ट डे मॉर्निंग। तो अभी देख सकते हैं टाइम हो चुका है फ्राइडे 6:43 हो चुका है। मैं राइस जस्ट बैठा ही हूँ। शशांक के लिए थोड़ा से कुछ फ्राइड राइस टाइप का कर दूंगी एंड हम लोग का भी लिए राइस हो जाएगा, बाद में देखा जाएगा।
तो घर भी अभी क्लीन व्लीन कुछ नहीं हुआ है, घर का हालत भी बहुत ख़राब है। तो मेरा अभी फीवर तो नहीं है, बट सर्दी, गला पूरा पेन है, गला में बहुत ज़ोर से गला में पेन है, खांसी भी हो रहा है। तो कल रात भर बारिश हुआ था, तो अभी देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा रास्ते में भी पानी जमा हुआ है। तो देखते हैं, जितना होगा करूँगी, उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट लूँगी, ज़्यादा कुछ नहीं कर पाऊँगी। राइस ये सब नहीं करने से भी होता, ससा कैंटीन में भी खा सकता था, बट बॉम्बे में फिर से कोविड बढ़ रहा है, तो उन लोगों के कैंटीन में बहुत रिस्ट्रिक्शन कर दिए हैं। एट ए टाइम मतलब डे में गैदरिंग बहुत ज़्यादा होता है, तो इसीलिए उन लोग को बोले हैं कि ऐसे देख के जाने के लिए, अदरवाइज मतलब मना किए हैं उन लोगों को। तो वही अगर खुद के पास थोड़ा सा लंच रहता है कुछ, तो उन लोगों के पास डॉक्टर्स का जो रूम होता है वहाँ पे बैठ के वो लोग खा सकते हैं। तो इसीलिए शशांक ने बोला था कि अगर कुछ भी नहीं होगा तो सैंडविच भी बना के देने के लिए, बट वही सैंडविच तो ठंडा होने में अच्छा नहीं लगेगा। तो वही राइस तो हम लोग को भी करना है, तो मैं राइस थोड़ा सा बैठा के अभी रेस्ट करूँगी। उसके बाद मेरे पास थोड़ा से चिकन है, तो मेल्ट नहीं हुआ है, चिकन है थोड़ा से बोनलेस, तो मैं सोचती हूँ कि इसके साथ शेजवान चिकन राइस कर दूँगी। तो और उसके साथ कुछ चाहिए नहीं, हम लोग के लिए थोड़ा सा दाल और आलू बॉयल कर दूँगी, बाद में एक ऑमलेट कर दूँगी, तो सबका हो जाएगा। इसी हिसाब से मैं थोड़ा से उठी हूँ, आधा घंटा 1 घंटा के लिए। तो चलिए देखते हैं, जितना हो पा रहा है कर लेते हैं जल्दी जल्दी में। एक दिन अगर आप मतलब क्लीनिंग नहीं करते हो, तो बच्चे का घर होने से देखो कितना गंदा करके रखी है, सब कुछ इधर उधर करके रखी है। तो कल मेरा बिल्कुल भी हालत नहीं था कि मैं कुछ करूं, आज भी सेम ही है, बट वही सुबह उठ के थोड़ा से गर्म पानी पी एंड उसके बाद मैं थोड़ा से बैठी थी। तो अभी जस्ट थोड़ा सा कुछ करूँगी, ज़्यादा नहीं होगा मुझसे उतना भी क्लीनिंग आज, बट हाँ सामने का ये सब देखने से भी मुझे चैन नहीं मिलता है। तो वही थोड़ा सा झाड़ू करके चाय पीऊँगी एंड उसके बाद अपना जो कैल्पोल का मेडिसिन है वो लूँगी। उसके बाद देखते हैं जो भी होता है करती हूँ, बट वही डेली का जो क्लीनिंग है वो तो करना ही पड़ेगा। कल मम्मी की थी, मम्मी से उतना होता नहीं है, तो वही क्या करूँ, और करना ही है। तो ये सबको क्लीनिंग करके मैं ये करूँगी। चारों तरफ ये रिद्धि इतना बदमाशी करती है ना, अब उसको भी मैं डांट नहीं सकती हूँ, क्योंकि क्या करूँ, बाहर नहीं जाती है, घर में ही करती है। तो वही, तो अभी जल्दी हो भी नहीं रहा है। आज बहुत टाइम भी लग रहा है क्लीनिंग करने में, मतलब झाड़ू देने में। यूजुअली मुझे इतना टाइम नहीं लगता है, आज थोड़ा रुक रुक के कर रही हूँ। तो बस अभी हो गया है। घर का सारा देख सकते हैं, घर पूरा है। 2 रूम में, एक में शशांक, एक में मम्मी और रिद्धि सो रही है। तो 2 रूम क्लीनिंग हो चुका है, अभी इतना ही थोड़ा प्लेस बचा है, इसको जल्दी से मैं ख़त्म करती हूँ। तो मेरे पास कुछ बोनलेस चिकन है,
तो इसको मैं और छोटा छोटा करके कट करूँगी। एंड मेरा दूध हो गया है। दूध के लिए मैं बहुत वरीड रहती हूँ, क्योंकि ये कभी भी हो जाने से फिर काम बढ़ता है। तो चलिए, मेरा दूध ठीक ठाक से बॉयल हो चुका है रिद्धि के लिए। अभी मैं इसको बहुत छोटा छोटा पीसेस में कट करूँगी। मेरे पास थोड़ा से कैप्सिकम एंड बीन्स है, सबको दे के मैं थोड़ा से सिजवान राइस टाइप का कर दूँगी। चलिए बना लेते हैं। तो पैन चढ़ा दी हूँ। अभी इसमें थोड़ा से मैं इसमें दूंगी मैं थोड़ा से सोया सॉस एंड थोड़ा से जिंजर गार्लिक का पेस्ट और थोड़ा से सॉल्ट दे के मैं थोड़ा से इसको, अभी ऑयल डाली नहीं हूँ, एकदम कम ऑयल डालूंगी। डालने के बाद थोड़ा सा इसको चिकन को फ्राई करूँगी। पैन में मैं देख सकते हैं इतना ऑयल डाली हूँ। एक जो स्पून था उसी स्पून का 1 स्पून डाली हूँ। अभी इसको मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। तो थोड़ा सा सॉल्ट डाल दूँगी एंड उसके बाद अदरवाइज़ क्या होगा, चिकन में मतलब जब राइस के साथ मिलेगा तो चिकन में थोड़ा सा सॉल्ट का कमी लगेगा। तो वही थोड़ा सा मैं डाल दी हूँ। चिली फ्लेक्स आप इसमें डाल सकते हैं, ब्लैक पेपर डाल सकते हैं। मैं एक बार लास्ट में ही डालूँगी, अभी नहीं डालूँगी। तो चलिए मैं इसको फ्लेम एकदम लो रखेंगे, अदरवाइज चिकन जल जाएगा। तो डाल दी, एकदम कम टाइम लगेगा, क्योंकि एक तो बोनलेस चिकन है, ऊपर से मैंने इसको और छोटा छोटा पीसेस में कट की हूँ। तो ये बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा करके मैं बना रही हूँ। और ये चिकन था भी, और इसमें हम लोग सबका होगा नहीं, और मुझे खाने का मन भी नहीं है, तो रिद्धि भी खाती नहीं है इतना। रिद्धि को फिश थोड़ा पसंद है, चिकन इतना उसको पसंद नहीं है। अभी मैं इसको अच्छे से फ्राई करूँगी जब तक इसका स्मेल नहीं चला जाता है। पैन में थोड़ा सा गार्लिक एंड ग्रीन चिली दी हूँ। उसके बाद इसमें कैप्सिकम है, कैप्सिकम थोड़ा सा ज़्यादा देंगे इसमें, क्योंकि ये कैप्सिकम के साथ ही ज़्यादा अच्छा लगता है। 2-4 बीन्स में ऐड कर रही हूँ, बट बीन्स नहीं देने से भी चलेगा। तो कैप्सिकम ज़्यादा देने से क्या, कैप्सिकम ऐसे ही सॉफ्ट हो जाने के बाद कम हो जाता है, तो और इसमें कुछ आएगा नहीं इसीलिए। एंड मेरा चिकन देख सकते हैं ऐसे टाइप का मैं फ्राई की हूँ। तो चलिए अभी इसको जल्दी जल्दी से सौटे कर लेती हूँ। तो अभी फिर से मैं थोड़ा से गर्म पानी, उसमें थोड़ा से लौंग एंड हनी डाल के, अदरक डाल के वो पानी पी रही हूँ। इसमें थोड़ा सा मुझे मतलब गला का पेन कम होता है, तो चलिए अभी वो पानी भी पी लेती हूँ। तो मैं मशीन भी ऑन कर दी हूँ आज, क्योंकि आपका मतलब बहुत ज़्यादा कपड़ा जमा हो गया था कल, एकदम कुछ तो आज ये भी मैं ऑन करती हूँ। घर वर भी सारा क्लीन हो गया है, क्यों मैं एक साथ करती हूँ और मुझे बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है। अभी थोड़ा सा बैठूँगी एंड उसके बाद बाकी का करूँगी। एंड बहुत ज़्यादा धूप निकला है, देखिए 7:20 हो रहा है, धूप देखिए आज। थोड़ा सा जस्ट 2-4 बूंद दूंगी इसमें सोया सॉस एंड थोड़ा सा मैं ये चिली फ्लेक्स एंड सॉल्ट ये यूज़ करूँगी। तो चलिए सब मिला के जल्दी से ठंडा करने दे देती हूँ।
दे दी हूँ, सॉल्ट मेरा ठीक है। तो चलिए अभी ये मेरा पूरा रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे दाल एंड राइस भी हो गया है। देखते हैं जब दोपहर को खाना खाएंगे तब थोड़ा सा बॉइल्ड आलू करेंगे तब हो जाएगा। तो अभी मैं इसको प्लेट में निकाल के ठंडा करने दे दी हूँ। तो चलिए मेरा पूरा रेडी हो गया है और कुछ नहीं है आज। तो आपको तो देख के शायद पता चल रहा होगा नाक का हालत, नाक तो पूरा बंद है। यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा ये था वो कैसे फोड़ा टाइप का हो रहा है। देखिए ये भी बहुत पेन हो रहा है, बहुत सारा कुछ होठ में भी पूरा पेन था और बॉडी पूरा पेन हो रहा है। तो ये अभी थोड़ा सा चाय लेके बैठी हूँ, बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। तो गर्मा गर्म चाय ली हूँ, बिस्किट लेके बैठी हूँ। बिस्किट भी मन नहीं हो रहा है खाने का, बट वही इसके बाद थोड़ा सा मेडिसिन लूँगी। तो चलिए मैं और वीडियो ज़्यादा कुछ नहीं करूँगी, जस्ट अपडेट देने के लिए। अदरवाइज़ आप लोग सोचेंगे कि कैसा है मेरा तबीयत। कल से बेटर है, बट वही सर्दी फीवर उतना आ नहीं रहा है। 100 करीब अभी भी है, कभी कभी 99 100 के बीच ही है। बट वही नाक पूरा बंद है, खांसी हो रहा है। खांसी के लिए थ्रोट में इतना पेन है, उसके लिए मैं एंटीबायोटिक स्टार्ट की हूँ। चलिए वीडियो मैं यहाँ पे एंड करती हूँ। कल फिर मिलता है ब्लॉग के साथ। बाय।